हजारोंच्या उपस्थितीत पैगंबर मोहम्मद जयंतीची भव्य मिरवणूक धुळ्यात पार पडली धुळे ईद मिला मिलाद अर्थात मोहम्मद पैगंबर जयंती निमित्त शहरात काल दुपारून भव्य मिरवणूक काढण्यात आली शहरातील मच्छी बाजारापासून काढण्यात आलेल्या मिरवणुकीत हजारो मुस्लिम समाज बांधव सहभागी झाले होते या मिरवणुकीतील मोहम्मद पैगंबरचे धार्मिक संदेश असलेल्या चित्ररथांनी साऱ्यांचे लक्ष वेधून घेतले होते या मिरवणुकीवर तिकठिकाणी पुष्पवृष्टी करण्यात आली इस्लामी काढण्यात आलेल्या मिरवणुकीमुळे उत्साहपूर्ण वातावरण निर्माण झाले होते मच्छी बाजार येथील मशिदी जवळ जिल्हा पोलीस अधीक्षक श्रीकांत हिवरे यांच्या हस्ते मिरवणुकीला सुरुवात झाली यावेळी माजी आमदार फारुख शाह सिरत कमिटी धुळेचे अध्यक्ष हाजी सलाहुद्दीन उपाध्यक्ष हाफिज फारुख चिश्ती सचिव जे डारीज सहसचिव जाकीर हुसैन मुख्तार टिनवाले इम्रान शेख औसाफ अहमद तसेच साबीर शेख शववाल अंसारी डॉ सरफराज अन्सारी आदी मान्यवर उपस्थित होते नारे तकबीर अकबर असा नारा देत मिरवणुकीला सुरुवात झाली मिरवणुकीत मुस्लिम समाजातील असंख्य मान्यवरांनी हजेरी लावली होती येथून ही मिरवणूक हिंदू मुस्लिम मिश्र वस्तीतून निघून कुंभारखून माधवपुरा मौलवीगंज राजकमल टॉकीज खंडेराव बाजार चौक बारा पत्थर तहसील कचेरी अकबर चौक पाचकंदील जुन्या आग्रा रोडने रोड पांझरा नदी किनारी असलेल्या अंजनशाह बाबा दर्गा येथे दाखल झाली मिरवणुकीत मुस्लिम तरुणांचा सहभाग लक्षणीय होता अंजनशाह बाबा दर्गा येथे शहरातील मुस्लिम विकटवल्याने वातावरण उत्साहपूर्ण झाले होते या ठिकाणी सामूहिक नमाज पठण करण्यात आले तसेच विश्वशांती व सामाजिक एकोप्यासाठी प्रार्थना करण्यात आली मिरवणुकीचे नियोजन सिरत करण्यात आले होते सुयोग्य नियोजनामुळे मिरवणूक शांततेत व उत्साहपूर्ण वातावरणात पार पडली दरम्यान मिरवणुकीत होणारी गर्दी लक्षात घेता पोलीस प्रशासनाकडूनही मिरवणूक मार्गावर चोख बंदोबस्त तैनात करण्यात आला होता मिरवणुकी मु जुना आगरा रोड वरिल बंद आली होती मैं एजेड एड आरिज सर सेक्रेटरी सिरत कमेटी आप साहब आप सबके सामने मुखातिब हूँ कल 8 सितंबर बरोस धुलिया शहर में ईद मिलादुलनबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस निकला बड़े अपने शान शौकत के साथ निकला और चूंकि पंद्रह सौ जश्न था भरपूर आवाम आई और अपने हजूर ससम की जानी मोहब्बत का इजहार किया लोगों ने नाते पढ़ी इस्लामी नारे लगाए और बड़े ही अच्छे अदब और एहतराम के साथ जुलूस में शामिल हुए बग़ैर कोई शोरिश के जुलूस अख्तित पसीर हुआ और हमें बड़ी ख़ुशी है कि लोगों ने हमें बस अच्छा ताउन किया पुलिस डिपार्टमेंट ने एक महीने से जो जुलूस के ताल्लुक से तैयारियां की उन्होंने रात तो दिन मेहनत करके जद्दोजहद करके इसको पाए तकमिल तक पहुंचाने में हमारी मदद की उनका बहुत बहुत शुक्रिया और सीरत कमेटी के तमाम अरकान ने इसके अंदर बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया बहुत मेहनत की लोगों के जहन साजी की रातों में जा जा के उलमाए कराम ने बहुत मेहनत की और सभी लोगों ने वाम को बेदार करने की कोशिश की जिसका नतीजा ये रहा कि जुलूस पुराम और कामयाब रहा इसी तरह कैसे कुछ नौजवान थे गाजी मिलत ग्रुप के मुकीम रजवी के ग्रुप के जिन्होंने हमारी बहुत मदद की जुलूस के दरमियान में लोगों को समझाने के लिए और उनका बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको कोई जिम्मेदारी किसी ने दिया नहीं था लेकिन अपना मिली फरीजा समझ के लोगों ने फर्दन फर्दन जुलूस में अपनी ख़िदत अंजाम दी एक मुसलमान होने का हक अदा किया हम उनका भी शुक्रिया अदा करते इसी तरीके से जुलूस में कोई भी शोरिश या कोई ऐसी बात नहीं हुई इसके लिए हमें बड़ा इतमान है बस एक चीज़ की शिकायत है कौम से कि उसके अंदर जो बड़े बड़े झंडे घुमाए जाते हैं उससे कुछ लोगों को जख्मी हुए हैं और ये हम हर साल के आप लोगों से इल्तजा करते हैं कि ये ना हो तो जिस तरीके से आपने हमारा इतना ताउन किया और जुलूस को पुरामन तरीके से निकालने में इतनी मदद की हमारी गुजारिश है कि आइंदा साल खुदा के वास्ते आप लोग बड़े झंडे नहीं लाएंगे और नहीं घुमाएंगे जिससे अल्लाह उसका रसूल नाराज होता है इससे इस जो है हमारी बदनामी होती है हमारा किरदार सामने आता है कि मुसलमान कितने बेहूदे और बेतुक् हैं कि इनको तमीज़ भी नहीं है तो हम हमारी बदनामी क्यों करते हैं क्यों हमारी आप, अपने इस्लाम की बदनामी करते हैं मुसलमानों की बदनामी करते हैं शर्म नहीं आती आप लोगों को कि अपने माँ बाप का नाम खराब करते हैं लिहाजा मदाना गुजारिश है कि आइंदा साल आप लोग इसका ख्याल रखे बड़े झंडे ना लाए और बड़े झंडे ना घुमाए आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो जूस की कामयाबी की वाख्रोदानादुल्ला रब्बिल आलमीन